Welcome back to the channel English Guru. Dear students, you must be remembering we had started chapter 7 for class 9th from the book Beehive and name of the chapter is Packing. और उसमें हमने ये जाना था कि तीन दोस्त हैं, एक जेरोम है, एक जॉर्ज और तीसरा हैरिस है और वो किसी यात्रा पर जा रहे हैं। उसके लिए वो अपना सामान पैक कर रहे हैं। तो हमने इसके 6 पार्ट तक हमने पढ़ लिया था। अब नंबर 7 जो हमारा पैसेज है उसको हम आज पढ़ेंगे। तो आप भी अपनी बुक्स जो हैं बीहाइव पेज नंबर 84 पर ओपन करें और मेरे साथ साथ आप भी प्रैक्टिस करें और साथ ही साथ आप डिफ़िकल्ट वर्ड्स को अंडरलाइन करते जाएं और उनके मीनिंग जो मैं बताऊंगी वो लिखते जाएं। सो लेट्स स्टार्ट पैकिंग, पेज नंबर 84। When I had finished, George asked if the soap was in. जब मैंने काम ख़त्म कर लिया, लास्ट में हमने ये पढ़ा था कि उसे अपना सामान जो है वो फिर से अप डाउन करना पड़ा था क्योंकि हमेशा की तरह उसे ये लगा जेरोम को कि शायद मैं अपना जो टूथब्रश है तो मैंने वो पैक किया है या नहीं किया है। उन्हीं चीज़ों को, सारी चीज़ों को टटोलते हुए बिल्कुल वैसी ही अवस्था में उसने कर दिया था जैसे वो शुरुआत उन्होंने की थी पैकिंग की। तो एंड में फिर वो अपना उसे टूथब्रश जो था वो एक जूते के अंदर पड़ा मिल गया था और फिर उसने सामान को फिर से बांधा था। अब इससे आगे हम शुरू करते हैं। व्हेन आई हैड फिनिश्ड, जब मैंने काम ख़त्म कर चुका, जॉर्ज आस्क्ड, तब जॉर्ज ने पूछा कि क्या साबुन बैग में रखा था। आई सेड आई डिडंट केयर अ हैंग वेदर द सोप वाज इन और वेदर इट वाजंट एंड आई स्लैम्ड द बैग शट एंड स्टैप्ड इट and found that I had packed my spectacles in it and had to reopen it. तो मैंने कह दिया कि मुझे तनिक भी फ़र्क नहीं पड़ता या तनिक भी परवाह नहीं थी कि साबुन बैग में मैंने रखा था अथवा नहीं रखा था। Then he slammed the bag shut. फिर उसने ज़मीन पर बैग को पटका और उसको बांध दिया। स्टैप्ड तो उसके जो फीते थे वो बांध दिए। एंड फाउंड, और फिर उसे पता लगा कि मुझे पता लगा कि मैंने अपने जो स्पेक्टिकल्स हैं, स्पेक्टिकल्स होते हैं चश्मा, वो मैंने अंदर ही पैक कर दिया था और मुझे फिर से बैग को खोलकर उसको निकालने के लिए फिर बैग खोलना पड़ा। इट गॉट शट अप फाइनली एट 10:05 PM एंड देन देयर रिमेन्ड द हैम्पर्स टू डू। तो जब ये सारा काम ख़त्म हुआ तो उस समय 10:05 हो गए थे जब बैग को उन्होंने लास्ट टाइम बांध दिया। एंड देन देयर रिमेन्ड द हैम्पर्स टू डू। हैम्पर्स होती हैं लार्ज बास्केट्स फॉर कैरिंग फूड आइटम्स। खाना उन्होंने साथ लेके जाना है तो उसमें बस अब खाना पैक करना रह गया है, खाने पीने का सामान, वो हैम्पर्स अब पैक करने को रह गए हैं। Harris said that we should be wanting to start in less than 12 hours time and thought that he and George had better do the rest, and I agreed and sat down and they had a go. तो हैरिस ने कहा कि हमें 12 घंटे से भी कम समय रह गया है निकलने के लिए और फिर उसने कहा कि अब अच्छा होगा कि बाकी को जो काम बच गया है वो हैरिस और जॉर्ज कर लें। बच्चों यहाँ पे हैड बेटर डू द रेस्ट का मतलब ये नहीं है कि वो आराम कर लें, इसका रेस्ट का यहाँ मतलब है कि जो काम शेष बच गया है उसे जॉर्ज और हैरिस कर लें, वो ठीक रहेगा। तो एंड आई एग्रीड एंड सैट डाउन एंड दे हैड ए गो। तो मैंने सहमति व्यक्त कर दी और मैं बैठ गया और वो काम पर लग गए दोनों। दे बिगैन इन ए लाइट हार्टेड स्पिरिट एविडेंटली इंटेंडिंग टू शो मी हाउ टू डू इट। तो उन्होंने बड़े हल्के फुल्के सहज भाव से काम करना शुरू कर दिया। असल में वो मुझे ये दिखाने के विचार से काम कर रहे थे कि काम कैसे किया जाता है। आई मेड नो कमेंट्स, आई ओनली वेटेड। मैंने कोई टिप्पणी नहीं की, मैं केवल प्रतीक्षा करता रहा। विद द एक्सेप्शन ऑफ जॉर्ज, हैरिस इज़ द वर्स्ट पैकर इन दिस वर्ल्ड एंड आई लुक्ड एट द piles of plates and cups and kettles and bottles and jars and pies and stoves and cakes and tomatoes etc. तो मैं सोचता रहा कि जॉर्ज, मतलब अगर एक्सेप्शन ऑफ जॉर्ज,
मतलब अगर जॉर्ज और हैरिस में वो कंपैरिजन करें तो हैरिस इज़ द वर्स्ट पैकर इन दिस वर्ल्ड। सबसे बुरा पैकर हैरिस होगा, क्योंकि जॉर्ज कंपैरेटिवली फिर भी थोड़ा ठीक है। और फिर मैंने देखा ढेर लगा हुआ था प्लेट्स का, कप्स का, केटल्स, बॉटल्स, जार्स, पाइज, जैसे चोको पाइज आप खाते हैं, स्टोव, केक्स एंड टमाटोज एट्सेट्रा, एंड फेल्ट दैट द थिंग वुड सून बिकम एक्साइटिंग। और फिर मुझे महसूस हुआ कि जल्दी ही मामला जो है वो मज़ेदार हो जाएगा। और सच में ऐसा हो भी गया। देखिए क्या हुआ, इट डिड मतलब मामला मज़ेदार हो गया। दे स्टार्टेड विद ब्रेकिंग अ कप। तो शुरुआत कैसे हुई, उन्होंने एक कप तोड़ने के साथ स्टार्टिंग की। दैट वाज द फर्स्ट थिंग दे डिड। ये पहला काम था जो उन्होंने किया। दे डिड दैट जस्ट टू शो यू व्हाट दे कुड डू एंड टू गेट यू इंटरेस्टेड। उन्होंने ये सिर्फ इतना दिखाने को किया कि वो क्या क्या कर सकते थे, जिससे कि आपकी दिलचस्पी बनी रहे। देन हैरिस पैक्ड द स्ट्रॉबेरी जैम ऑन टॉप ऑफ ए टोमेटो एंड स्क्वैश्ड इट, एंड दे हैड टू पिक आउट द टोमेटो विद अ टीस्पून। फिर हैरी ने क्या किया, जो स्ट्रॉबेरी जैम था उसको जो स्ट्रॉबेरी जैम को एक टमाटर के ऊपर रख दिया, उससे जो टमाटर था वो पिस गया, स्क्वैश्ड इट। स्क्वैश होता है उसको कुचल दिया मानो। जब आप एक जैम की बोतल को एक टमाटर पर रखोगे तो वो कुचल ही जाएगा। एंड दे हैड टू पिक आउट द टोमेटो विद अ टीस्पून। फिर उन्हें एक चम्मच के द्वारा उस टमाटर को बाहर निकालना पड़ा। एंड देन इट वाज जॉर्ज टर्न एंड ही ट्रोड ऑन द बटर। उसके बाद फिर जॉर्ज की बारी थी। और ट्रोड ऑन होता है स्टेप्ड ऑन, मतलब पैर पड़ जाना। उसका जो पैर था वो मक्खन के ऊपर पड़ गया। आई डिडंट से एनीथिंग बट आई केम ओवर एंड सैट ऑन द एज ऑफ द टेबल एंड वॉश देम। आई डिडंट से एनीथिंग, मैंने कुछ नहीं कहा, परंतु मैं थोड़ा नज़दीक आकर टेबल के किनारे पर बैठ गया। टेबल के ऊपर एक कोने में मैं बैठ गया और उन्हें देखता रहा। आप देख सकते हैं पिक्चर में ये पैकिंग हो रही है। इट इरिटेटेड देम मोर देन एनीथिंग आई कुड हैव सेड। मतलब अगर मेरे ऐसा करने से वो मेरे कुछ कहने की अपेक्षा, मतलब मैंने कहा कुछ नहीं, लेकिन जो उसने किया कि जो वो आकर कोने में टेबल के ऊपर बैठ गया, उससे वो ज़्यादा इरिटेट हो गए, मतलब खींच गए। इट मेड देम नर्वस एंड एक्साइटेड। ऐसा करने से वो थोड़ा घबरा गए और थोड़ा सा वो नर्वस हो गए। आई फेल्ट दैट, मुझे ऐसा महसूस हुआ। एंड दे स्टेप्ड ऑन थिंग्स एंड पुट थिंग्स बिहाइंड देम एंड देन couldn't find them when they wanted them, and they packed the pies at the bottom and put heavy things on top and smashed the pies in। तो उससे जो वो थोड़ा घबरा गए और थोड़ा वो नर्वस हो गए, तो उससे क्या हुआ कि वो चीज़ों के ऊपर पैर रख देते, फिर कभी उन चीज़ों को उठाकर पीछे की तरफ रख देते, और जब वो चीज़ की उनको ज़रूरत होती तो वो उन्हें ढूंढ नहीं पाते। फिर उन्होंने जो पाइज़ होती हैं, जैसे आपने भी चोको पाइज़ देखी हैं कितनी सॉफ्ट होती हैं, उनको सबसे नीचे रखकर उनके ऊपर भारी भारी चीज़ें रखती, और इस तरह से जो वो पाइज़ थी वो स्मैश्ड हो गई, मतलब बैग के अंदर ही वो कुचल गई, दब गई, दबने से वो ख़राब हो गई। दे अपसेट सॉल्ट ओवर एवरीथिंग एंड एज फॉर द बटर आई नेवर सॉ टू मैन डू मोर विद 1 and 2 pence वर्थ द बटर इन माई होल लाइफ दैन दे डिड। फिर सब चीज़ों पर उन्होंने नमक गिरा दिया। वो गलती से उनसे, क्योंकि चीज़ें जो हैं उलट पुलट हो रही हैं, तो उसी वजह से जो नमक था वो सब चीज़ों पर नमक उल्टा दिया उन्होंने। और जहाँ तक मक्खन का संबंध है, तो मैंने अपने पूरे जीवन में कहते इस 1-2 पैसे के जो मक्खन का जो इन 2 आदमियों ने इस्तेमाल ऐसा किया था, जिस तरह का उन्होंने किया, मैंने किसी और को करते हुए नहीं देखा था। ये उनका वो मजाक उड़ाते हुए बोल रहे हैं। आफ्टर जॉर्ज हैड गॉट इट ऑफ हिज स्लीपर दे ट्राइड टू पुट इट इन द केटल। अब आपको याद होगा जॉर्ज का जो पाँव था वो बटर पर पड़ गया था। तो जब जॉर्ज ने उसको बटर को अपने स्लीपर से हटाया, चप्पल से अलग कर लिया, तो उन्होंने क्या किया,
दे ट्राइड टू पुट इट इन द केटल, उन्होंने उस मक्खन को केटल में डालने की कोशिश की. इट वोंट गो इन एंड दैट वाज इट, वट वाज इन वोंट कम आउट. तो जो मक्खन था वो इसके अंदर जा नहीं रहा था और जो केटल के अंदर था वो बाहर नहीं आ रहा था. They did scrape it out at last and put it down on a chair, and Harris sat on it, and it stuck to him, and they went looking for it all over the room. तो आप बच्चों इमेजिन करो कि वो जो जो कर रहे हैं उसको आप सोचते जाओ दिमाग में कि घटनाएं कैसे घट रही हैं, तो आपको भी हंसी आएगी. तो जब वो मक्खन जो था वो केटल के अंदर नहीं जा रहा था और जो केटल में चीज़ थी वो बाहर नहीं आ रही थी, तो आखिर में उन्होंने स्क्रैप कर दिया. स्क्रैप मतलब खुरच कर उसे बाहर निकाला और फिर उसे कुर्सी पर रख दिया. और अनजाने में हैरिस जो था वो कुर्सी पर बैठ गया. एंड इट स्टक टू हिम, और मक्खन हैरिस से चिपक गया. एंड दे वेंट लुकिंग फॉर इट ऑल ओवर द रूम, और फिर उसी मक्खन को वो पूरे कमरे में ढूंढते रहे. आई विल टेक माई ओथ आई पुट इट डाउन ऑन दैट चेयर, सेड जॉर्ज स्टेयरिंग एट द एम्प्टी सीट. तो जब वो ढूंढ रहे हैं तो हैरिस ने कहा कि मैं कसम खाकर बोलता हूँ कि मैंने इसे इस कुर्सी पर रखा था. तो जॉर्ज ने खाली कुर्सी की तरफ आंखें फाड़ते हुए देखते हुए कहा. आई सॉ यू डू इट माई सेल्फ नॉट ए मिनट अगो, सेड हैरिस. हैरिस ने कहा कि हाँ, मैंने स्वयं तुम्हें वहाँ रखते हुए देखा था, अभी 1 मिनट भी नहीं हुआ. देन दे स्टार्टेड राउंड द रूम अगेन लुकिंग फॉर इट, और फिर वो दोनों कमरे में ढूंढने लगे. एंड देन दे मेट अगेन इन द सेंटर एंड स्टेयर्ड एट वन अनदर. तो उसी मक्खन को ढूंढते रहे और ढूंढते ढूंढते फिर कमरे के सेंटर में, मतलब दोनों तरफ से वो ढूंढ कर आ गए, सेंटर में फिर वो एक दूसरे के सामने आकर मिल गए. एंड स्टेयर्ड मतलब एक दूसरे को घूरने लगे. मोस्ट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग आई एवर हर्ड ऑफ, सेड जॉर्ज. जॉर्ज ने कहा, बहुत ही अत्यंत असाधारण बात जो मैंने कभी सुनी हो. सो मिस्टीरियस, सेड हैरिस. हैरिस ने कहा, कितनी रहस्य की बात है. किस बारे में बात करें वो, कि मक्खन नहीं मिल रहा है. जो भी कुर्सी पर उन्होंने रखा वो अचानक से गायब हो गया है. देन जॉर्ज गॉट राउंड एट द बैक ऑफ हैरिस एंड सॉ इट. फिर जॉर्ज घूमकर हैरिस के पीछे को आया और उसे वो दिखाई पड़ा. वाई हेयर इट इज़ ऑल द टाइम, ही एक्सक्लेम्ड इंडिग्नेंटली. ये लो, उसने थोड़ा गुस्से से कहा, ये तो इतनी देर से यहीं पर है. वेयर, क्राइड हैरिस स्पिनिंग राउंड. तो एकदम से गोल को घूमते हुए, जैसे अपने ही पाँव पर घूम गया वो पूरा पीछे को. कहाँ, हैरिस पीछे को घूमते हुए चिल्लाया. स्टैंड स्टिल कांट यू, रोड जॉर्ज फ्लाइंग आफ्टर हिम. तो जॉर्ज उसे चिल्लाते हुए उसने कहा, स्टिल खड़े रहो. स्टैंड स्टिल मतलब हिलो मत, बिना हिले डुले खड़े रहो. कांट यू, क्या तुम खड़े नहीं रह सकते, जॉर्ज ने चिल्लाते हुए कहा, और उसके पीछे को लपकते हुए वो आया. एंड दे गॉट इट ऑफ एंड पैक्ड इट इन द टी पॉट. फिर उन्होंने उसको मक्खन को वहाँ से निकाला और उसे टी पॉट में रख दिया. अब नेक्स्ट जो हमारे पास एक और करेक्टर जो इसमें चैप्टर में आने वाला है 3 दोस्तों के अलावा, वो है मॉन्टमोरेंसी. मॉन्टमोरेंसी जो है वो एक डॉग है उनका. मॉन्टमोरेंसी वाज इन इट ऑल ऑफ कोर्स. निसंदेह मॉन्टमोरेंसी भी इस सब में शामिल था. मॉन्टमोरेंसीज एम्बिशन इन लाइफ इज़ टू गेट इन द वे एंड बी स्वोन एट. मॉन्टमोरेंसी की जो जीवन की में यही इच्छा रही है कि वो दूसरों के रास्ते में आए और प्रॉब्लम करे और गालियाँ सुने. ये मतलब वो सरकास्टिकली बोल रहे हैं कि कोई काम वो ऐसा नहीं करता जिसकी वजह से उसे डांट ना सुननी पड़े. इफ़ ही कैन स्क्वाम इन एनीवेयर वेयर ही particularly is not wanted and be a perfect nuisance and make people mad. मतलब यदि वो किसी ऐसी जगह में घुसे जहाँ उसकी विशेष रूप से मतलब ज़रूरत ना हो, और वो पूरी तरह से एंड बी अ परफेक्ट न्यूसेंस, पूरी तरह से वो एक सिर दर्द बन जाए, प्रॉब्लम क्रिएट कर दे. एंड मेक पीपल मैड, और जब तक वो लोगों को मतलब उसके कारण लोग पागल ना हो जाएं. एंड हैव थिंग्स थ्रोन एट हिज हेड देन ही फील्स हिज डे हैज़ नॉट बीन वेस्टेड. और जब तक चीज़ें उसके सिर पर फेंकी ना जाने लगे तब तक वो महसूस ही नहीं करता
उसे लगता है कि जब तक वो ये सब ना कर ले तो उसे उसका दिन मतलब सही गया। मतलब अगर वो ये सब ना करे तो उसे लगता है कि उसका दिन जो है वो अच्छे से बीत गया है, उसका दिन बर्बाद नहीं हुआ। मतलब क्या है कि वो दूसरों के रास्ते में आता है और फिर कुछ उसकी वजह से लोग जो हैं वो, जैसे मान लो वो पैरों में उलझ गया, गिर गया, गालियाँ सुनेगा, फिर किसी ऐसी जगह घुस जाए जहाँ उसकी ज़रूरत नहीं है और फिर भी वो वहाँ पर हो, वो पूरी तरह से लोगों को मतलब सिरदर्द बन जाए, उसके कारण लोग पागल हो जाएं। जब तक ऐसी चीज़ें वो कर ना ले तब तक उसे ये लगता ही नहीं कि उसका दिन अच्छा गया। To get somebody to stumble over him and curse him steadily for an hour is his highest aim and object, and when he has succeeded in accomplishing this, his conceit becomes quite unbearable. वो किसी को अपने ऊपर से ठोकर लगने से गिराना, स्टम्बल मतलब उसके साथ उलझ के कोई गिर जाए, एंड कर्स हिम और फिर उसे 1 घंटे तक गालियाँ देते रहें कोई, ये उसका हाईएस्ट एम है और उसका जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य होता है ये। एंड व्हेन ही हैज़ सक्सीडेड इन एकम्प्लिशिंग दिस, और जब वो इसको अपने इस लक्ष्य को पूरा करने में सफल हो जाता है, हिज कंसीट बिकम्स क्वाइट अनबियरेबल, तो उसकी जो उस समय उसमें जो प्राइड होता है, जो उसे गर्व महसूस हो रहा होता है, वो पूरी तरह से असहनीय हो जाता है। He came and sat down on things just when they were wanted to be packed. तो वो आकर ठीक उसी समय चीज़ों पर आकर बैठ जाता जब उन्हें पैक करना होता है। And he labored under the fixed belief that whenever Harris or George reached out their hand for anything, it was his cold damp nose that they wanted. और ये he labored under the fixed belief, ये उसका मतलब दृढ़ विचार बन गया था कि जब भी हैरिस या जॉर्ज किसी चीज़ के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाएं तो उन्हें उसकी जो ठंडी और गीली नाक है वो ही उनके हाथ में बार बार आती थी। ही पुट हिज लेग इनटू द जैम, फिर उसने क्या किया, जैम में अपना पाँव डाल दिया। एंड ही वरिड द टी स्पून्स, वरिड मतलब डिस्टर्ब, उसने चम्मच जो थे इधर उधर बिखेर दिए। एंड ही प्रिटेंडेड दैट द लेमन्स वर रैट्स, और फिर वो ऐसा नाटक करने लगा कि जो मानो वहाँ पड़े हुए जो नींबू थे वो चूहे थे, मतलब वो खुद ही उन नींबुओं को आगे आगे दौड़ा रहा था और उनके पीछे ऐसे भाग रहा था मानो वो चूहे हैं। एंड गॉट इनटू द हैम्पर, और फिर वो उस टोकरी में घुस गया। एंड किल्ड 3 of them बिफोर हैरिस कुड लैंड हिम विद द फ्राइंग पैन, और इससे पहले कि हैरिस उस तक पहुँच पाता या उसे कढ़ाई से वो उसके सिर पर मार पाता, उससे पहले ही उसने ऐसे मतलब वो प्रिटेंड कर रहा था कि मैं चूहों के पीछे भाग रहा हूँ, और टोकरी में घुसकर उसने 3 को मार दिया। इसका मतलब ये था कि उसने 3 नींबू अपने मुंह में लेकर ख़राब कर दिए थे। हैरिस सेड आई एनकरेज्ड हिम, हैरिस ने कहा कि मैं उसे उत्साहित करता हूँ ये सब करने के लिए, मैं उसको इनकरेज करता हूँ। आई डिड नॉट एनकरेज हिम, मैं उसे कोई उकसा नहीं रहा था। ए डॉग लाइक दैट डजेंट वॉन्ट एनी इनकरेजमेंट, उस तरह का जो कुत्ता है उस जैसे कुत्ते को किसी के उकसाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इट्स द नेचुरल ओरिजिनल सिन दैट इज़ बॉर्न इन हिम दैट मेक्स हिम डू थिंग्स लाइक दैट, तो ये तो ऐसा, ये उसमें एक स्वाभाविक दोष है जो उससे ऐसे काम करवाता है। द पैकिंग वॉज डन एट 12:50 एंड हैरिस सैट ऑन द बिग हैम्पर एंड सेड ही होप्ड नथिंग वुड बी फाउंड ब्रोकन, तो अंत में सामान बांधने का जो काम था पैकिंग, वो 12:50 पर पूरा हो गया। उसके बाद हैरिस उस बड़ी सी टोकरी पर बैठ गया और उसने कहा ही होप्ड, कि उसे आशा है कि कुछ भी टूटा नहीं होगा या कोई भी चीज़ सामान में टूटी हुई नहीं मिलेगी। विच रिफ्लेक्शन सीम्ड टू कम्फर्ट हिम, जिससे कि और उसने ये भी कहा, George said that if anything was broken, it was broken, which reflection seemed to comfort him. जॉर्ज ने कहा कि अगर कुछ टूटा हुआ मिलेगा भी तो ठीक है, जो टूट गया वो टूट गया, और इस बात को के सोचने से जैसे उसे थोड़ा ऐसे मतलब कंफर्ट फील हो रहा था, उसे राहत महसूस हो रही थी। He also said he was ready for bed, उसने ये भी कहा
कि अब वो बिस्तर पर जाकर सोने के लिए तैयार था। वी वर ऑल रेडी फॉर बेड, हम सब सोने के लिए तैयार थे। हैरिस वॉज टू स्लीप विद अस दैट नाइट एंड वी वेंट अपस्टेयर्स। तो उस रात हैरिस हमारे ही साथ सोने वाला था क्योंकि उन्हें सुबह निकलना था जल्दी। तो हम सब ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ के चले गए। वी टॉस्ड फॉर बेड्स एंड हैरिस हैड टू स्लीप विद मी। हमने फिर टॉस करके, सिक्का उछालते हैं टॉस करके कि कौन किसके साथ, मतलब कौन जीतेगा या हारेगा। तो फिर हैरिस को मेरे साथ सोना पड़ना था। ही सेड, उसने कहा, डू यू प्रेफर द इनसाइड और द आउटसाइड जे। उसने कहा, जे क्या तुम अंदर की तरफ सोना चाहोगे या बाहर की तरफ बेड में। आई सेड आई जनरली प्रेफर्ड टू स्लीप इनसाइड अ बेड। मैंने कहा कि मैं आमतौर पर बिस्तर के अंदर की तरफ सोना पसंद करता हूँ। हैरिस सेड इट वाज ऑड। हैरिस ने कहा ये तो पुरानी बात है। जॉर्ज सेड व्हाट टाइम शैल आई वेक यू फेलोज। जॉर्ज ने कहा कि मैं तुम लोगों को किस समय जगाऊं सुबह। 7 आई सेड, मैंने कहा 7 बजे। नो 6, नहीं 6, बिकॉज आई वॉन्टेड टू राइट सम लेटर्स। उसने कहा, मैंने कहा नहीं 6 बजे क्योंकि मैं कुछ पत्र लिखना चाहता था। हैरिस ने कहा था 7 बजे। मैंने कहा नहीं 6 क्योंकि मुझे कुछ पत्र लिखने थे। हैरिस एंड आई हैड अ बिट ऑफ रो ओवर इट बट इट एट लास्ट स्प्लिट द डिफरेंस एंड सेड 6:30। तो हैरिस और मुझ में इस बात पर थोड़ी बहस हो गई, लेकिन एट लास्ट वी स्प्लिट द डिफरेंस, मतलब हमने अंत में इस अंतर को स्प्लिट कर लिया, मतलब हमने थोड़ा कंप्रोमाइज़ किया और जो बात थी वो 6:30 बजे के ऊपर तय हो गई। एंड सेड 6:30, 6:30 बजे टाइम निश्चित हो गया। वेकअस एट 6:30 जॉर्ज, वी सेड, हमने कहा जॉर्ज हमें 6:30, 6:30 बजे जगा देना। जॉर्ज मेड नो आंसर एंड वी फाउंड ऑन गोइंग ओवर दैट ही हैड बीन asleep for some time. So we placed the bath where he could tumble onto it on getting out in the morning and went to bed ourselves. तो जॉर्ज ने कोई उत्तर नहीं दिया और जब हमने स्मीप जाकर देखा तो हमने देखा कि उसे तो सोए हुए कुछ समय हो गया था। इसलिए हमने स्नान वाला जो वो टब था, सो वी प्लेस द बाथ, जिसमें मतलब जैसे टब होता है वो हमने वहाँ रख दिया, उस टब को उस जगह पर रख दिया जहाँ वो प्रातःकाल उठने पर इसमें लुढ़क कर गिर सके, और फिर हम स्वयं सोने के लिए लेट गए। तो बच्चों ये था चैप्टर पैकिंग, कि किस तरह से वो सामान को पैक करते हैं और कितनी प्रॉब्लम्स आती हैं और क्या क्या घटनाएं उनके साथ घटती हैं। तो आई होप आपको ये चैप्टर समझ आ गया होगा और आपको इसमें इंटरेस्ट भी मतलब इंटरेस्टिंग भी लगा होगा, मज़ा भी आया होगा पढ़ने में। तो अब आप भी इसे एक बार खुद पढ़ें और साथ में इसकी एक्सरसाइज को भी कर लें, डिफ़िकल्ट वर्ड्स को भी नोट करें। घर पर रहें और सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करते रहें। बाहर जाएं तो मास्क लगा कर ही जाएं, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी मुसीबत का कारण ना बने। घर पर रहें वो ज़्यादा अच्छा है। और चैनल इंग्लिश गुरु को लाइक करें, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। साथ ही जो बेल आइकन होता है बच्चों उसे प्रेस कर दें और ऑल को प्रेस करें ताकि सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। अपना ध्यान रखें। बाय बाय, हैव ए नाइस डे।